मधेपुरा में महिलाओं की आवाज बने जयकांत यादव। चुनावी समीकरणों में आया भूचाल, विरोधियों की बढ़ी बेचैनी। पूरी खबर देखने से पहले आपसे मेरा छोटी सी गुजारिश है कि यदि आप वीडियो यूट्यूब पर देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले, फेसबुक पर देख रहे हैं तो पेज को फॉलो कर वीडियो को लाइक कर दे, जिससे हमारा अगला खबर आप तक आसानी से पहुंचता रहे। आइए जानते हैं खबर विस्तार से। बिहार विधानसभा चुनाव की आहट तेज होते ही मधेपुरा की राजनीति में बड़ा बदलाव देखने को मिल रहा है। इस बार महिलाओं ने साफ साफ कह दिया है कि उनकी पहली और आखिरी पसंद सिर्फ और सिर्फ जयकांत यादव ही है। गांव की चौपालों से लेकर शहर की गलियों तक महिलाओं के बीच जयकांत यादव का ही नाम गूंज रहा है। हर जुमा पर एक ही आवाज है, गरीब का दर्द समझने वाला नेता सिर्फ जयकांत यादव ही है। महिलाओं का कहना है कि जयकांत यादव ने कभी भी किसी जरूरतमंद को खाली हाथ नहीं लौटाया, चाहे सामाजिक संकट हो, घरेलू परेशानी या आर्थिक मजबूरी हो। जयकांत यादव हर वक्त मदद को तैयार रहते हैं। यही वजह है कि अब महिलाएं उन्हें विधायक की कुर्सी पर देखना चाहती है। स्थानीय महिलाओं का दो टूक बयान, अगर विकास चाहिए, अगर हर वर्ग की मदद चाहिए तो जयकांत यादव को ही मधेपुरा विधानसभा से महागठबंधन का विधायक प्रत्याशी बनाना होगा। विश्लेषकों का कहना है कि महिलाओं का यह जबरदस्त समर्थन न सिर्फ जयकांत यादव की छवि को मजबूत कर रहा है, बल्कि चुनावी हवा को पूरी तरह से राजद के पक्ष में मोड़ रहा है। महिलाओं का झुकाव इस बार निर्णायक साबित हो सकता है और सत्ताधारियों के लिए बड़ा खतरा बन चुका है। हालांकि इस खबर के बारे में आपकी क्या राय है, आप लोग कमेंट बॉक्स में अवश्य बताएं।